ये रहा ये रहा ये रहा ये रहा, रुक जा रुक जा रुक जा। नहीं भाग क्यों रहा भाई, इधर ही है एनिमी। हाँ डैमेज हुआ। अरे शिट यार, मेरा लॉन्चर रिलोडिंग पे आ गया। क्यों भाई, हमें क्यों मरना पड़ता है हर वक्त। ये देखें गाइस, नंबर 4 तो जेट लेके बिल्कुल हवाई में खेल रहा है, लेकिन ये रिकॉल नहीं देगा हमें। पहले नंबर 1 दे सकता है रिकॉल हमें। नंबर 1 की डीपी अपग्रेडेबल है, लेकिन वो इतनी ख़ास नहीं है यार। नंबर 4 देखते हैं कितने मैच खेल चुका है। ओ भाई, नंबर 4 तो इधर का एक्सपर्ट है यार, देखे तो सही आप। कितना अच्छा हेलीकॉप्टर चला रहा है, और कितने किल किए हुए इसने, बहुत ज़्यादा किल किए हुए इसने। यहाँ पे हमें रिकॉल दे दे तो ये मज़ा ही आ जाए। रिकॉल देगा, रिकॉल देगा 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 देगा। मैंने कोशिश बहुत की थी यार वहाँ पे, लेकिन मार गया। कोई प्रॉब्लम नहीं है। अभी यहाँ पे बंदे बहुत सारे थे, यहीं पे लैंड होते हैं और देखते हैं कि बंदे कहाँ पे हैं। मज़ा आ गया यार हमें तो। ये देखिए, हमने बहुत ही अच्छे लूट उठा लिया बंदे से फ्री में। अरे भाई साहब बहुत ही बढ़िया। ये देखिए भाई, ऐसे लूट उठाते, और मैं तो AKM उठा रहा हूँ। AKM ज़्यादा अच्छी है, इसने तो बहुत ज़्यादा लूट उठाई हुई है यार, बहुत ही ज़्यादा लूट है इसके पास। देखें, अरे शिट यार, यहाँ पे ये है नंबर 2 है। नंबर 2 मुझे रिकॉल दे सकता है। कैसे यार, कैसे रिकॉल हो सकता हूँ मैं। यू हैव स्टिल अ चांस टू रिटर्न द मैच, लीव कैंसल। देखते हैं यार कैसे रिकॉल होते हैं। सही दादन भी गलत क्या दादन, काला ने